क्वेश्चन है एक्सप्रेशन फॉर मैग्निफिकेशन ऑफ लेंस। जो लेंस बड़ा करके दिखाता चीज़ों को उसको कहते हैं मैग्निफिकेशन, बड़दर्शन पंजाबी हिंदी में इसको कहते हैं। तो बड़ा करने की जो पावर है इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है? 1/v 1/f = 1/v - 1/u। नहीं, ये तो उसके लिए होता है, लेंज फॉर्मूला होता है ये। और 1/v + 1/u ये मिरर फॉर्मूला होता है। ये पावर होती है लेंस की, ये तीनों ही नहीं है। तो ये है मैग्निफिकेशन -v/u, मतलब इमेज की दूरी बटा वस्तु की दूरी या ऑब्जेक्ट की दूरी। ऑप्शन ए इज राइट।